आप नहीं जानते होंगे छींक के बारे में। ये 7 रोचक तथ्य। छींक कितनी कितनी असर। तो दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, तो बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पप्पू दीक्षित, आप देख रहे हैं यूट्यूब का चैनल रोचकशाला। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के रोचक और इंटरेस्टिंग वीडियोज लेकर आता रहता हूं। ज्योतिष और शास्त्रों के अनुसार छींक बहुत शुभ मानी जाती है। आज के समय में कई ऐसे लोग भी हैं जो छींक को अशुभ मानते हैं। चिकित्सा विज्ञान के अनुसार छींक आना एक सामान्य प्रक्रिया है। अधिकतर ठंड या सर्दी में जुकाम की वजह से भी छींक आती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि छींक के और भी कारण हो सकते हैं? तो आइए जानते हैं छींक को लेकर परंपरागत रोचक जानकारी। ऊंची छींक बड़ी उत्तम होती है। नीची छींक बड़ी दुखदायी होती है। चलते समय अपनी छींक बड़ा दुख देने वाली होती है। पीछे की छींक से सुख मिलता है। दाईं तरफ से छींक धन को नष्ट करती है। बाईं तरफ से छींक से सुख मिलता है। सामने की छींक लड़ाई झगड़े को बतलाती है। उम्मीद है कि दोस्तों छींक के बारे में ये 7 रोचक तथ्य आपको अच्छे लगे होंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगले और एक्साइटेड वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।